अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम एम्पलीफायर की हीट सिंक का रिव्यू कराने जा रहे हैं। तो बहुत ही आला क्वालिटी की आप चेक कर सकते हैं। इट्स पे 8 1943 और 8 5200 लगा सकते हैं। यहाँ पे एक ट्रांजिस्टर लगा सकते हैं, एक यहाँ पे 2 3 4 5 6 7 8 ट्रांजिस्टर इस साइड पे और 8 इस साइड पे लगा सकते हैं। बहुत ही हैवी क्वालिटी के हीट सिंक आप चेक कर सकते हैं।